कुछ लोगों की ये शिकायत होती है कि चंद रोज़ कबल उन्हें खांसी, नज़ला, ज़ुकाम हुआ था और उसके बाद से अब उन्हें खांसी लग गई है। उन्होंने एंटीबायोटिक भी ली, लेकिन ये खांसी जाने का नाम नहीं ले रही। तो ये खांसी क्यों होती है और इसका इलाज कैसे किया जाए? सबसे पहले तो ये समझने की कोशिश कीजिए कि इंसानी जिस्म में जो इन्फेक्शन होते हैं, जैसे बुखार, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, उसकी कई वजूहात होती हैं, कई जरासीम वजूहात होते हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा आम हैं जरासीम, वो वायरल इन्फेक्शन और बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। अगर आपको बहुत तेज़ बुखार नहीं है, छाती में दर्द नहीं है, सब्ज़ रंग की बलगम वाली खांसी नहीं आ रही, सांस खराब नहीं हो रही, तो आपको मोस्ट लाइकली बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं है या कोई निमोनिया नहीं है। बिलखुसूस अगर हल्का-फुल्का बुखार है, खुश्क खांसी है, गला खराब है, नाक से पानी बह रहा है या सर में दर्द है, तो मोस्ट लाइकली ये वायरल इन्फेक्शन है। और वायरल इन्फेक्शन के लिए एंटीबायोटिक लेना ऐसे ही है जैसे आप गाड़ी में हाई ऑक्टेन पेट्रोल डलवाएँ और उम्मीद करें कि अब ये उड़ने लगेगी। तो मैं बार-बार ये नसीहत करता आ रहा हूँ कि वायरल इन्फेक्शन के लिए एंटीबायोटिक नहीं लेनी चाहिए, नहीं लेनी चाहिए। अब ये खाँसी क्यों होती है? इस खाँसी को मेडिकल ज़ुबान में पोस्ट वायरल कफ कहते हैं। जब भी आपको गले का या साँस की नाली का इन्फेक्शन होता है, तो साँस की नालियाँ सूज जाती हैं, सोज़िश हो जाती है उनमें, इन्फ्लेमेशन हो जाती है। ऐसे ही है जैसे आपको कोई चोट लगे पट्ठों पे, कोई एक्सीडेंट हो तो पट्ठे सूज जाते हैं। आप क्या करते हैं उसकी मालिश करते हैं और बस अल्लाह से दुआ ही करते हैं कि आहिस्ता-आहिस्ता ठीक हो जाएगी। तो ये सोजिश भी आहिस्ता-आहिस्ता ठीक हो जाएगी। वो उस इन्फ्लेमेशन की वजह से, स्वेलिंग की वजह से जो साँस की नली में हुई होती है, आपको खाँसी आती है। तो इसका इलाज यही है कि आप खाँसी का कोई अच्छा सिरप लें, स्टीम वगैरह लें या एंटी एलर्जी कोई ले लें। और या जो देसी टोटका है घरों में यूज़ होता है कि गर्म पानी में शहद या गर्म दूध में शहद मिला के पीते हैं, वो कर लें। ये 4-6 हफ्ते रहती है खाँसी और ये आहिस्ता-आहिस्ता अपना टाइम लेके ही ठीक होगी। आप 100 डॉक्टरों के पास चले जाएँ, 1000 एंटीबायोटिक्स ले लें, ये अपना टाइम लेके ही ठीक होगी, ठीक है? तो हर मसले को, हर तकलीफ़ को थोड़ा टाइम देना सीखें, सब्र से काम लेना सीखें, हर बीमारी के इलाज को टाइम देना सीखें। बाकी हर चीज़ आहिस्ता-आहिस्ता अपनी जगह सॉल्व हो जाएगी।